आपने भी ऐसा सुना होगा कि डेंटल स्केलिंग कराने से दांत घिस जाते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डेंटल स्केलिंग कराने से दांत बिल्कुल भी नहीं घिसते हैं। आजकल बहुत अच्छे अल्ट्रासोनिक मशीन्स आ गए हैं जिससे हम लोग स्केलिंग करते हैं तो दांत बिल्कुल भी नहीं घिसते। दांत के ऊपर जो जमा हुआ प्लाक, टार्टर, कैलकुलस, जो कि बैक्टीरिया की एक बड़ी कॉलोनी होती है, उसको हम लोग हटाते हैं। उसको हटाने की वजह से दांत आपके और अच्छे हो जाते हैं। जो बोन लॉस होने वाला होता है, ब्लीडिंग गम्स होती हैं, मसूड़ों से जो बदबू आ रही होती है, वो सब चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं और दांत को एक ज़्यादा लाइफ मिलता है। दांतों की लाइफ ये बढ़ा देता है, ना कि घटाता है। थैंक यू।